आप सब कैसे हो? अभी तो विंटर्स आने वाला है। आपको मजा आता है ना विंटर्स में? मुझे भी अच्छा लगता है। वो एक चीज है जो मुझे ज्यादा परेशान करता है। आपको पता है वो क्या है? हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय रॉकस्टार डॉटर। वो है कॉमन कोल्ड। आई हेट कॉमन कोल्ड। एक बार आ जाए 1 और 2 वीक्स के लिए पीछा ही नहीं छोड़ता है। पूरा टाइम नोज ब्लॉक। मम्मा आइसक्रीम नहीं खिलाती, स्विमिंग नहीं करवाती और बस गर्म पानी पिलाती है। सो बोरिंग। इस बार पूरे में इतनी बारिश हुई है, अभी ठंड आने वाली है तो मुझे बार-बार कोल्ड हो जाएगा। खेला वेला सब बंद। रात को नींद नहीं आती ब्लॉक नोज की वजह से। कोल्ड को भगाने के लिए मम्मा मुझे क्या देती है बताओ? स्टीम देती है, गरम और सॉल्ट पानी से गार्गल कराती है और वेपर अप लगाती है। पर मुझे वेपर अप बिल्कुल नहीं पसंद। बताओ क्यों? क्योंकि मेरे नाक में बहुत मिर्ची लग जाती है, मेरे आंखों में पानी आने लगता है, तो मैं मम्मा को लगाए नहीं देती क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है। लास्ट वीक मम्मा ने मेरे लिए एक न्यू वेपर अप लाई है और ये बहुत ऑसम है। बिल्कुल माइल्ड सा, मेरे आंखों में पानी नहीं आया, स्मेल ही नहीं लगा मुझे। रिसेंटली हमने मामा अर्थ के प्रोडक्ट यूज करने स्टार्ट किए हैं क्योंकि वो बहुत नेचुरल होता है और बहुत जेंटल होता है। इसलिए जब मुझे कोल्ड हुआ, मम्मा ने सोचा मैं मामा अर्थ का वेपर अप ट्राई करती हूँ, तो मैंने इसको लगाया तो मुझे एक्चुअली बहुत माइल्ड लगा और मेरा कोल्ड 1 to 3 डेज में कम हो गया। मुझे ये वेपर अप इतना अच्छा लगा, मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, इसलिए मैंने नया पैक मंगाया आप सबके लिए। इसको ओपन करने से पहले मैं आपको बोलती हूँ कि मैं मामा अर्थ की फैन क्यों बन गई हूँ, क्योंकि इनके प्रोडक्ट्स 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट्स होता है जो बच्चों के लिए बहुत सेफ होता है। ये मेड सेफ सर्टिफाइड कंपनी है और ये प्लास्टिक पॉजिटिव कंपनी है। इसका मतलब जितना प्लास्टिक ये यूज करते हैं उससे ज्यादा वो रिसाइकल करते हैं। पहले भी मामा अर्थ के प्रोडक्ट जो मुझे बहुत पसंद है उनके रिव्यू वीडियोस बनाए हैं। अगर आपने मिस कर दिया तो मैं उसका लिंक आपको नीचे बॉक्स में दे दूंगी, वैसे आप चेक कर सकते हो। चलो मैं आपको आज का प्रोडक्ट खोल के दिखाती हूँ जो है मामा अर्थ का वेपर अप। ओह, एक बबल रैप। देखो मामा अर्थ का वेपर अप, ये है मामा अर्थ का ब्रीथ इजी वेपर रब फॉर बेबी। इसके ऊपर सुंदर सा रेनडियर बना हुआ है। ये तो बहुत माइल्ड है, ये 150 ml का है। ये नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना है जैसे विंटर ग्रीन, लेवेंडर ऑयल, पेपरमिंट ऑयल, तुलसी। ओह, ये तो सबको पता है कि कितना अच्छा होता है कोल्ड के लिए तुलसी। यूकेलिप्टस ऑयल और कोकोनट ऑयल। इट इज फ्री फ्रॉम केमिकल्स लाइक कैम्फर, पेट्रोलेटम, मिनरल ऑयल, पैराफिन एंड सिंथेटिक फ्रेग्रेंस। अभी मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे यूज करना है। खोलो, एक और कैप है इसमें, तो इसको ऐसा रब करो और चेस्ट पे लगाओ, बैक पे लगाओ और बॉटम ऑफ द फुट पे लगाओ। अगर आपको नहीं आएगा तो मैं आपके मम्मा को बोला, आपकी मम्मा कर देगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि क्या नहीं करना है। आपके नोज के अंदर और नोज के सामने नहीं लगाना है। अगर आपको कहीं पर कट्स है वहाँ पर भी बिल्कुल मत लगाना। तब मैं पहले बार वेपर अप यूज कर रही थी, मुझे बहुत मिर्ची लग रही थी नाक में, आँख में ना पानी आ रहे थे और
तब से मैंने ये यूज किया है ना, तो मुझे बहुत जेंटल लगा और मेरा कोल्ड जल्दी ठीक हो जाता है। मैं इसके आपको प्लस पॉइंट्स बताती हूँ। इट्स वेरी माइल्ड और स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस बिल्कुल भी नहीं है। इसको आप 3 मंथ बेबीज को भी लगा सकते हो। बाकी वेपर आप बिल्कुल भी बच्चे को नहीं लगा सकते। ये बहुत जल्दी से रिलीफ देता है, चेस्ट और नोज को जल्दी खोल देता है और बच्चे बहुत आराम से सो जाते हैं। सब इसमें जो यूकलिप्टस ऑयल है ना, वो स्टबन चेस्ट म्यूकस को बहुत जल्दी लूज कर देता है। सो बेबी कफ एंड द म्यूकस इज एक्सपेंड। सो आई होप मेरे जैसा ये प्रोडक्ट आपको भी फायदा पहुंचाएगा। अगर आपको इससे फायदा हो तो मुझे कमेंट करके बताना। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये वेपर आप कहाँ से खरीद सकते हो। आप इसको खरीद सकते हैं Amazon, firstcry.com या फिर मामाअर्थ के वेबसाइट पे। अब मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए डिस्काउंट्स भी है। अगर आप ये स्क्रीन पे दिए हुए कोड rockstar20 को लगाएंगे आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा। ये कोड आप मामाअर्थ के वेबसाइट पे लगा सकते हैं। चलो जल्दी से ऑर्डर करिए और मुझे बताइए कि आपको अभी भी कॉमन कोल्ड से डर लगता है। थैंक यू। To watch my other fun videos, please click those links. Bye bye. Thank you. I love you.